नमस्ते दोस्तों, मैं अंकुर आर्य आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube चैनल सत्य सनातन में। दोस्तों, हमने पिछला जो वीडियो निकाला था उसमें हमने आपको साफ तौर पर बताया था कि किस प्रकार से एक गलत मुद्दे को लेकर एक गलत प्रोटेस्ट को भारतवर्ष में स्थान देने का प्रयास कर रहे हैं और जिसकी पूरी छवि हमने आज देख ली है। पूरा भारतवर्ष इस पूरे आंदोलन की वजह से जल रहा है। आंदोलन लोकतांत्रिक देशों का आभूषण होता है और जितना भी हम प्रोटेस्ट करते हैं, लोगों को हमारी समस्याओं, सरकारों को हमारी समस्याओं के विषय में पता लगता है और कितने लोगों की जनभावनाएं उससे जुड़ी हुई हैं वो भी उनको पता लगता है। लेकिन जब यही जन आक्रोश, जब यही आंदोलन रौद्र रूप धारण कर लेते हैं, आतंकियों जैसी घटनाएं वहाँ स्थित लोग करने लगते हैं, ये तक नहीं देखते कि हमारे इस प्रोटेस्ट से कोई नवजात शिशु मर रहा है, किसी की बहन बेटी मर रही है, किसी की एम्बुलेंस रास्ते में रुकी हुई है। वो कौन हो सकता है? वो एक दलित भी हो सकता है, वो SC ST भी हो सकता है, वो कोई भी हो सकता है। तो प्रोटेस्ट करना एक जगह है, लेकिन उसको रौद्र रूप दे देना, उसको विध्वंसक रूप दे देना और उसको करणी सेना के आंदोलन, उसमें मारे गए लोगों से अपने आंदोलन को जस्टिफाई करना, ये बहुत ज़्यादा असंवेदनशीलता का प्रतीक है। लेकिन अपने आप को बुद्ध के रास्ते पर चलने वाले, बताने वाले लोग, अपने आप को महान लोगों के अनुयायी कहने वाले लोग इस तरह की बेवकूफ़ी बातें करते हैं। हमने इस विषय में एक बार पहले भी आपको बताया था कि आज का दलित केवल और केवल एक टूल है जिसको जानबूझकर क्रिश्चियंस और मुसलमानों ने सामने किया हुआ है। और उसका कारण है कि जब जाकिर नाइक सरीखे लोग अपने टीवी से हिंदुओं की धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचा रहे थे, उस समय हिंदू समाज पूरी तरीके से सोया हुआ था। और जब उसने उसका जवाब देना शुरू किया तो इन्होंने सबसे सामने किसको रखा? दलितों को। अब जो आपसी लड़ाई है, मुसलमान उसमें पीछे है और आज की जो लड़ाई है वो आपस में हिंदुओं की लड़ाई बन चुकी है। और इसमें रोटी कौन सेक रहा है? वो मुस्लिम है, वो क्रिश्चियंस हैं। समझने वाले लोग इसको समझते हैं, दलित लोग भी समझते हैं, सवर्ण भी समझते हैं, सभी इस बात को समझते हैं। लेकिन जो मास लेवल पर जो लोग हैं वो इस चीज़ को नहीं समझ रहे, क्योंकि कहीं ना कहीं जाहिलियत और गंवारपन उन लोगों के अंदर कूट कूट कर भरा हुआ है। ऐसा हमने कई बार देखा है कि लोग बात को सुनते नहीं और पहले से पहले ही बिफर जाते हैं। लेकिन क्या इसके डर से हम अपनी बातों को नहीं रखेंगे? बिल्कुल रखेंगे। आज के आंदोलन के ऊपर अगर हम बात करें तो ये आंदोलन किसी सरकार के खिलाफ नहीं होना चाहिए था, जिस प्रकार से इसको स्पष्ट किया गया है। जहाँ कम से कम 8 राज्यों में आग लगी हुई है, वहाँ राहुल गांधी ये कहता है कि मुझे इन दलितों के ऊपर फक्र है कि उन्होंने ये काम किया। लालू का 8वीं फेल लौंडा ये बोलता है कि ये जो कार्य हो रहा है वो सरकार को उखाड़ने के लिए पर्याप्त है। बात सिर्फ सरकारों को उखाड़ने तक होती तो भी ठीक था, लेकिन यहाँ पूरा देश चल रहा है और राजनीतिक लोग अपनी रोटियाँ सेकने में लगे हुए हैं। और वो जो रोटी सेक रहे हैं वो आग कहाँ लगी हुई है? वो आज हमारे दलितों के बदन की आग है जिसके ऊपर ये रोटियाँ सेक रहे हैं। लेकिन देश को इस मुद्दे के बारे में अक्षरशः पता होना चाहिए कि मुद्दा क्या है। मुद्दा दरअसल ये है कि सहारनपुर में पिछले दिनों, जब आपने देखा होगा, चंद्रशेखर नाम का जो व्यक्ति था जिसने भीम सेना का निर्माण किया था और जिसको दलित लोग रावण के उपनाम से जानते हैं, वहाँ पर एक विधायक हुआ है, पूर्व विधायक, उसका नाम है रविंदर कुमार मोल्हू। रविंदर कुमार ने मुस्लिम लोगों के हाथ में कलावा बांधकर दलितों के घरों में आग लगवाई, उनको पिटवाया, उनको मरवाया। रविंदर कुमार मोल्हू कौन है? दलित है। उसने मुसलमानों के हाथ में डोरा बांधकर, तिलक लगाकर किनको पिटवाया? दलितों को पिटवाया, उनके घरों में आग लगवाई और रूमर क्या फैलाया कि राजपूतों ने दलितों के घरों में आग लगाई। जब जांच बैठी तो चंद्रशेखर भी पकड़ा गया, रविंदर मोल्हू के ऊपर केस लगा और वहाँ से कोर्ट ने जाना कि किस प्रकार से SC ST एक्ट का दुरुपयोग हुआ है।
काफ़ी सारे लोगों को उस दौरान, ये एक घटना हुई, इसके अलावा भी बहुत सारी घटनाएं थी, और जब इन सब घटनाओं को संज्ञान में लिया गया तो माननीय सुप्रीम कोर्ट और निचली अदालतें इस फैसले पर पहुंची कि कहीं ना कहीं बिना किसी गवाह के, बिना किसी सबूत के, बिना किसी एविडेंस के किसी भी व्यक्ति को जेल में डाल देना ये भी मानवाधिकार के खिलाफ है। तो इसमें कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ अमेंडमेंट होना चाहिए। जहां दलित लोग ये कहते हैं कि ये जो संविधान है वो अकेले और अकेले बाबा भीमराव अंबेडकर ने लिखा है और उसमें किसी का भी योगदान नहीं है, तो उन्हीं भीमराव अंबेडकर ने जो संविधान बनाया उसके रक्षार्थ उन्होंने किसको बनाया था? कोर्ट बनाए, सुप्रीम कोर्ट बनाए। उसी सुप्रीम कोर्ट ने उसी संविधान की आस्था को ठेस ना पहुंचे, उसके ऊपर लोगों का अविश्वास ना हो, क्योंकि जिसके साथ अन्याय होगा उसको संविधान पर अविश्वास होगा। जिसको अविश्वास होगा वो अंबेडकर के खिलाफ भी कुछ बोल सकता है, और अंबेडकर जी अपने आप में न्यायकारी हैं। उसी अविश्वास को हटाने के लिए इसके ऊपर दोबारा से विचारणा मंत्रणा करने के लिए कमेटीज बनाई गई, और उन्होंने कहा कि जिस प्रकार से सजाएं होती हैं उनको किस प्रकार से बचाया जा सके, इसलिए इसके ऊपर पुनः विचार होना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट का फैसला संविधान का सम्मान है, और संविधान का सम्मान भीमराव अंबेडकर का सम्मान है, लेकिन ये प्रोटेस्ट किसके खिलाफ हो रहा है? मेरे प्रबुद्ध जन इस बात को जरा ठहर कर सोचें। कैडर के द्वारा, व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर द्वारा जो आपके जहनों में जहर भरा जाता है, जो आग भरी जाती है, उसको रोक कर, उसको ठहरा कर एक पल के लिए ये सोचा नहीं जाना चाहिए, समझा नहीं जाना चाहिए कि जिस सरकार ने उसके ऊपर दोबारा से विचार करने के लिए पिटीशन डाल दी है, उस सरकार की क्या गलती है? संविधान की आस्था को बचाए रखने के लिए, बाबा भीमराव अंबेडकर की आस्था को बचाए रखने के लिए कि उनकी आस्था और उनकी न्यायप्रियता पर कोई सवाल खड़ा ना हो, इसलिए इस अमेंडमेंट को लाया गया। और आज उन्हीं को मानने वाले लोग, उन्हीं को पूजने वाले लोग आज इसके खिलाफ आंदोलन कर रहे हैं, और उस आंदोलन ने इतना ज़्यादा भयंकर रूप ले लिया है कि आज उसमें बहुत सारे लोगों की जान गई है, और बहुत सारे लोग अभी भी ज़िंदगी और मौत के बीच में जूझ रहे हैं। देश में बहुत बड़ा नुकसान हुआ है, और हम आज भी ये कहने पर लगे हुए हैं कि फलाने के प्रोटेस्ट में तो इतने लोग मारे गए थे, हमारे प्रोटेस्ट में तो बहुत ही कम लोग मारे गए हैं, तुम यहाँ से भी हमसे आरक्षण छीनना चाहते हो, यहाँ भी हमको एक आरक्षण मिलना चाहिए। तो ये जो है, ये संवेदनहीनता की पराकाष्ठा है। मुझे लगता है कि जो भी प्रबुद्ध लोग हैं इस बात के ऊपर विचार करेंगे कि बात कुछ और है और सुलगाई किसी और नाम से जा रही है, तो इसके पीछे रोटी सेकने वाला कौन है, और कौन इसके खिलाफ है और कौन इसके पक्ष में है। तो समझदार को इशारा काफ़ी होता है, और व्हाट्सएप नामक विश्वविद्यालय में ठेलम ठेला सब्जेक्ट और पाठ्यक्रम को पढ़ने वाले लोगों को तो हम चाहे कितना भी समझाएं, उनको कभी समझ नहीं आएगा। तो उन्हीं समझदारों के लिए वीडियो है। वीडियो अच्छा लगे तो उसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लोगों तक सच्चाई पहुंचाएं कि इस नियम, इस कायदे, इस कानून और इस अमेंडमेंट के पीछे की कहानी क्या है, और जो छद्म अम्बेडकरवादी बने फिर रहे हैं वो कहानी पढ़ा किस तरीके से रहे हैं। तो आज और अभी के लिए सिर्फ इतना ही। मेरे संग बोलिए सत्य सनातन वैदिक धर्म की जय। जय हिंद, वंदे मातरम।